हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, जैसे कि आपको पता है मुझे कोरोना हुआ था। ड्यूरिंग कोरोना मैंने इम्यूनिटी बूस्टर मिल्क कंज्यूम किया था। तो आज मैं उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगी, तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। चलिए इम्यूनिटी बूस्टर मिल्क बनाना स्टार्ट करते हैं। हल्दी दूध बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 4 कप दूध लिया है और 1 इंच टुकड़ा अदरक का लिया है और 5-6 काली मिर्च लिए, इसको मैंने अच्छे से कूट लिया है। तो 2 चम्मच के करीब मैंने गुड़ लिया है, गुड़ को मैंने कूट लिया है। 1 चम्मच हल्दी लिया है। 1.5 चम्मच के करीब मैंने अजवाइन लिया है। अजवाइन का मैं एक फाइन पाउडर बना के डिब्बे में रख लिया है। लौंग लिया है 1.5 चम्मच करीब, इसको भी मैंने एक फाइन पाउडर बना के रख लिया है। सब ज़रूरत होती है उस अकॉर्डिंग मैं डालती हूँ। तो चलिए हल्दी दूध बनाना स्टार्ट करते हैं। दूध अच्छे से खौलने लग गया है, तो इसमें अब अजवाइन डालेंगे, हल्दी, लौंग का पाउडर, अदरक और काली मिर्च जो मैंने कूटा था उसको डाल के अच्छे से खौला लेना है हमें। ये दूध बहुत ही फ़ायदा करता है। आप एक तरह से कह सकते हैं इम्यूनिटी बूस्टर भी है और एंटी कोरोना रेसिपी है। ये बहुत ही अच्छा है। अजवाइन और लौंग कफ बनने नहीं देता है, सारे कफ को निकाल देता है और ताकत भी मिलती है बहुत पीने से। दूध रेडी हो चुका है। अब मैं गैस बंद कर रही हूँ। उसके बाद मैं गुड़ डालूँगी। तुरंत ये गुड़ भी घुल जाएगा। गुड़ को डाल के खौलाना नहीं है। दूध रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी है, इम्यूनिटी बूस्टर है ये। होप आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएंगे, तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।